मेरे नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे यूकेजी के बच्चों ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਅਧਿਆਪਿਕਾ ਰੀਮਾ ਸ਼ਰਮਾ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬੱਚਿਓ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਬ੍ਰੇਨ ਬੂਸਟਰ किताब ब्रेन बूस्टर विचों पेज नंबर 4 ਜਿਹੜਾ विषय है पार्ट्स ऑफ बर्ड पंछी दे अंग। बच्चों अपने सब दे भी अंग हुंदे ने ना, पार्ट्स ऑफ बॉडी हैड नोज लैग है ना, उसी तरह पंछियां दे भी हुंदे हन। बच्चों आ देखो पार्ट्स ऑफ बर्ड की है, पार्ट्स ऑफ बर्ड पंछी दे अंग। आ देखो बच्चों इत्थे एक स्पैरो बनी हुई है ना, उन्होंने इसके पार्ट्स दसे हुए हैं। स्पैरो दे आ देखो एक ही है हैड, हैड हैड अपना हुंदा ना, उसी तरह पंछियों का भी हुंदा है। हैड मतलब सिर, उस तो बाद की है आई, आई मतलब अख, आईज मतलब अख। विंग, विंग की हुंदी है खंभ, जिन्हां नाल पंछी उड़ते हैं। उस तो बाद बीक, चुंज, चुंज नाल की करते हैं वो अपना चोगा चुगते हैं ते अपना खाना खाते हैं। उस तो बाद आ की है लैग, लैग मतलब लत्ता, लैग मतलब लत्त। ठीक है बच्चों, ये हैं अपने पार्ट्स ऑफ बर्ड। थैंक यू।